हे गाइस, वेलकम टू बैक माय न्यू ब्लॉग। गाइस, ये ब्लॉग बनाते बहुत ही खुशी हो रहा क्योंकि मेरे यूट्यूब चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर्स आज कंप्लीट हो गया है। ये सब आप सबके प्यार और सपोर्ट से कंप्लीट हुआ। तो गाइस, आज हम जा रहे हैं टाटा पावर का ऑफिस, जहाँ पे हम लोग को ट्रेनिंग दिया जाता है, काम के बारे में रिलेटेड सब चीज़ समझाया जाता है, बताया जाता है। जैसे एक्सीडेंट हो जाता है, कोई कहाँ पे खतरा हो जाता है, कुछ होता है, तो वो हम लोग को समझाएगा और हम लोग को उसके हिसाब से काम करने के अकॉर्डिंग वो सिखाएगा, सारी चीज़ बताएगा। तो आज मेरा है ट्रेनिंग, तो हम जा रहे हैं टाटा पावर की ऑफिस, जहाँ पे बहुत सारे आदमी को ट्रेनिंग दिया जाता है, अलग अलग हिसाब से सबको समझाया जाता है कि आगे चल के कोई खतरा ना हो, कोई एक्सीडेंट ना हो। तो आप लोग ब्लॉग में बने रहिएगा, आप लोग को दिखाते हैं आज हम लोग को कैसे जो ना ट्रेनिंग होता है। चलिए वहाँ मिलते हैं। गाज में लेट हो रहा था, 9 बज गया, यहीं पे 9:30 बजे तक वहाँ पे एंट्री हो जाता टाटा पावर के ऑफिस में, इसलिए मैंने रैपिडो बुक कर लिया और फटाफट वहाँ पहुँचते देखते क्या होता है। अगर लेट हो जाएंगे तो गेट बंद हो जाएगा, इसलिए हमें जल्दीबाजी में जाना पड़ रहा। गाज, ये देखिए दिल्ली में जो नया टेक्नोलॉजी लगाया गया है, जो है ना प्रदूषण से राहत के लिए देख सकते हैं खंबे पे जो है ना पानी का छिड़काव वाला सिस्टम लगा रखा है। देखिए कैसा सिस्टम है भाई। आखिरी में अपना ड्राइविंग लाइसेंस, इंश्योरेंस, पॉल्यूशन और आरसी, ये 4 चीजें हमेशा अपने पास रखें ड्राइविंग के लिए। गाज मैं मीटिंग से बाहर निकल चुका हूँ, जो कि ट्रेनिंग चल रहा था टाटा पावर के द्वारा। आप लोग देख सकते हैं ऑफिस, ये रहा टाटा पावर के, थोड़ा जूम करके दिखा दे। ये देखिए टाटा पावर का ऑफिस है, यहाँ से निकल चुके हैं, हम भी निकल रहे हैं अपने घर के लिए और बारिश थोड़ा बूंदाबूंदी है। तो चलिए घर पे पहुँच गया, सीधा आप लोग से बात करते हैं क्या क्या हुआ। थोड़ा बहुत वीडियो तो बनाए हैं और घर पे ही आप लोगों से बात करेंगे और दिखाएंगे फिर। ये देखिएगा आज बारिश बंद होने के बाद कितना खूबसूरत मौसम लग रहा है भाई, आसमान में सिर्फ नीला नीला दिख रहा है। गाइस, आज जो ट्रेनिंग था मेरा, वो ट्रेनिंग था कार्ड रिन्यूअल का। मेरा जो कार्ड एक्सपायर हो गया था, वो कार्ड बन नहीं रहा था क्योंकि मुझे ट्रेनिंग करना था, तो कार्ड रिन्यूअल का ट्रेनिंग था, इसलिए हम गए थे ट्रेनिंग में। गाइस, मैं पहुंच चुका हूं घर पे। आज जो ट्रेनिंग चल रहा था वहां पे आप लोगों को शुरुआत से दिखाते, पर हुआ कि जब हमें पहुंचा था वहां पे तो एंट्री हो चुका था। मैं गया फटाफट एंट्री करा और उसके बाद जो अंदर चला गया, उसके बाद फिर क्लास चालू हो गया। उसके बाद कुछ दिखाई नहीं पाया, थोड़ा बहुत आप लोग जो पीछे देखे होंगे वीडियो में, सिर्फ थोड़ा सा क्लिप ही ले पाए, क्योंकि जो मैडम क्लास ले रहा था भाई साहब इतना स्ट्रिक्ट था, ये मत पूछो। आदमी के जो इधर से इधर नहीं होने दे रहा था। फ़ोन तो निकालना ही बात ही छोड़ दो, मैं एक बार फ़ोन निकाल ही रहा था, कह रहा भाई क्या कर रहा, फ़ोन निकाल के क्या कर रहा। फिर मैंने बोला मैम मैं साइलेंट कर रहा, मैंने जेब में रख दिया, मैं वीडियो बना ही नहीं पाया, बहुत स्ट्रिक्ट था मैम। उसके बाद सर भी आए, सर भी ऐसे ही था। मतलब जो होता है, जो हम बचपन में पढ़ रहे थे और मेरे साथ और आप लोगों के साथ जो सर करते थे, मतलब पूरा डिसिप्लिन में रहो, ऐसे करके भाई साहब पूरा दिन क्लास चला। बिजली के बारे में जो हम काम करते हैं उसके रिलेटेड सारा चीज़ समझाया गया, क्योंकि 18 महीने पे एक बार जो ना ट्रेनिंग होता है और फिर से जो ना कॉन्फिडेंसी होता है, सवाल जवाब पूछा जाता है कि मतलब ये भूल गया है या फिर कोई हादसा ना हो जाए, इसके चक्कर में फिर से होता है। तो मैं अंदर गया, फिर क्लास हुआ, सारा चीज़ हुआ। वहाँ पे खाना वाना भी जो ना दिया जाता है और चाय बिस्किट सब मिलता है। और फिर जैसे मैं वहाँ से निकला भाई साहब बारिश, मैं सोचा निकल के भी वीडियो बना लूँगा, पर बारिश हो रहा था। फिर थोड़ा सा क्लिप बनाए, वहाँ से निकले और बस पकड़ा के फिर एक जगह चेंज किया, फिर आए रूम पे। और रूम पे आने के बाद अभी मैं आए छत पे, और अभी आप लोग को दिखा रहे हैं शाम के टाइम का मौसम। भाई साहब कितना प्यारा मौसम है, बारिश होने के बाद अभी बारिश बंद हो गया। अभी आप लोग को मौसम दिखाते हैं, बच्चे भी छत पे आ गए हैं। ये देखिएगा सारे बच्चे हैं और शाम का मौसम देखिए कितना प्यारा है। हम लोग को ट्रेनिंग में गाइस यही सिखाया जाता है कि मतलब जो कस्टमर है उनसे हमें कैसे बात करना है। अगर वो चिल्ला भी रहा है, कुछ ऐसे बोल भी रहा है उल्टा सीधा, तो हमें शांत होकर सुनना है और उसका जो भी काम है उसे तो अच्छा से हैंडल करना है। ज़्यादा झगड़ा नहीं करना है, ऐसे उल्टा सीधा नहीं बोलना उसके साथ। ये सब सिखाया जाता है। सब ट्रेनिंग होता है कि 18 से 20 महीने के अंदर सबको ट्रेनिंग होता है। तो आज वही ट्रेनिंग हुआ, सारा चीज़ करके हम आ गए हैं। अब देखते हैं मेरा कार्ड रिन्यूअल होगा, क्योंकि कार्ड एक्सपायर हो गया था, अब कार्ड रिन्यूअल होगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर देना भाई।